दोस्तों ये है बोलेरो रिस्टोरेशन का पार्ट 4 जिसमें हमने सबसे पहले इस गाड़ी की सीटों को बाहर निकालने का काम किया। उसके बाद ये हो चुकी है अंदर से क्लियर सारी मैटिंग निकालने के बाद, तो अब पता चलेगा कहाँ वेल्डिंग का काम है। फिर इसके दरवाजे के गत्ते खोलने सारे नए डालने, तो उनको निकाल लेते। और पीछे डिक्की झुक रही है तो उसके लिए स्टेपनी को हटाना पड़ेगा, डिक्की का भी काम करना है हमें। और इसके डोर वाइज़र को भी निकाल लेते। फिर आगे का प्रोसेस हम शुरू करेंगे इसकी वेल्डिंग का। तो ये सब निकालने के बाद एसेसरीज, अब फाइनली पतड़े को काटने की बारी आ जाती है। पतरे को काट कर हमने अलग अलग है ना खाँचे बना लिए, कहाँ का कौन सा पार्ट है सब लिख के रखा है।